आप जैसा देख रहे हैं कि युवाओं में टेंडेंसी है रील बनाने की, और कई बार वो रील साफ़ सुथरी ना बना करके कुछ बार अश्लील भी बनाते हैं, और कई बार जो है अपनी जान को जोखिम में डालते हैं, जिससे बहुत ख़राब संदेश जाता है। युवाओं से ये अपील है कि रील अगर बना रहे हैं तो कोई शिक्षाप्रद रील बनाएं, कुछ स्वास्थ्यवर्धक रील बनाएं, जिससे लोगों का स्वस्थ मनोरंजन हो। लेकिन बच्चे जो है एक दूसरे के होड़ में गलत तरीके से रील बना रहे हैं। इसमें एक मामला और प्रकाश में आया जो कोतवाली क्षेत्र में एक लड़का है अजय राजभर, ये मजदूरी करता है, लेकिन इसने एक रील बनाई है, और एक रील में इसने खतरनाक स्टंट किया है। एक ट्रेन के नीचे ये लेट जाता है, और नीचे लेट करके ये ट्रेन का वीडियो बनाता है, फिर ट्रेन बाहर निकल जाती तो फिर ये खड़ा होता है। इस तरह की रील इसने बनाई है। हम लोगों ने कार्रवाई करते हुए इसको जो है चालान कर रहे हैं इसका हम। लेकिन हमारी युवाओं से जो है आग्रह है आप लोगों के माध्यम से, इस तरह के खतरनाक स्टंट ना किए जाए, बच्चे अपने काम करें, पढ़ाई लिखाई करें, और इस तरह की रीलों से दूर रहा जाए।